क्या आपके न्यू बॉर्न बच्चे को दूध पीने के बाद बार बार हिचकी आती है? क्या आप घबरा जाती हैं कि कहीं बच्चे को कोई मसला तो नहीं है, या घर वाले कहते हैं कि बच्चा ठंडा हो गया है? आज की वीडियो में हम जानेंगे कि नौज़ायदा बच्चों में हिचकी कब बिल्कुल नॉर्मल होती है, इसकी वजह क्या होती है और आपके घर पर क्या कर सकती हैं, और किन अलामात की सूरत में फ़ौरन डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। जी हाँ, बाज़-औक़ात हिचकी की सूरत में भी डॉक्टर से रुजू करना बेहतर होता है। सबसे पहले अच्छी खबर, ज़्यादातर नौज़ायदा बच्चों में हिचकी आना एक आम और नॉर्मल बात है। दरअसल बच्चे के सीने और पेट के दरमियान एक अज़ला होता है जिसे डायाफ्राम कहते हैं। जब ये अचानक सिकुड़ता है तो हिचकी आती है। बच्चों में ये अज़ला अभी मुकम्मल तौर पर नहीं बना होता, इसलिए इन्हें बड़े बच्चों की निस्बत ज़्यादा हिचकी आ सकती है। अक्सर हिचकी दूध पीने के बाद या फीडर के दौरान आती है। इसकी वजह ये हो सकती है कि बच्चे ने दूध के साथ कुछ हवा भी निगल ली हो या इसका मैदा भर गया हो। अब सवाल ये है कि क्या हिचकी आने से बच्चे को तकलीफ होती है? ज़्यादातर सूरतों में नहीं। अगर बच्चा हिचकी के बावजूद आराम से सांस ले रहा है, इसकी रंगत नॉर्मल है, दूध पी रहा है और पुरसुकून है, तो आमतौर पर फिक्र करने की ज़रूरत नहीं होती। अब बात करते हैं कि आप घर पर क्या कर सकती हैं। अगर आप बच्चे को दूध पिला रही हैं, तो कोशिश करें कि बच्चा सही तरीके से दूध पिए ताकि कम से कम हवा निकले। फीडर के बाद बच्चे को तकरीबन 20 से 30 मिनट तक सीधा पकड़ें और डिकार दिलाने की कोशिश करें। अगर हिचकी फीडर के दौरान शुरू हो जाए तो कभी कभी चंद लम्हों का वक्फा देकर डिकार दिलवाना भी फ़ायदेमंद होता है। याद रखें, हिचकी रोकने के लिए बच्चे को पानी, शहद, चीनी, घुट्टी या कोई देसी नुस्खा हरगिज़ ना दें। 6 माह से कम उम्र बच्चों के लिए सिर्फ माँ का दूध या डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक फार्मूला दूध ही मुनासिब है। खास तौर पर 1 साल से कम उम्र बच्चे को शहद नहीं देना चाहिए, क्योंकि इससे एक खतरनाक बीमारी का खतरा हो सकता है। अब सबसे अहम सवाल, कब डॉक्टर को दिखाना चाहिए? अगर हिचकी के साथ बच्चा दूध बिल्कुल ना पी रहा हो, या हर फीडर के बाद बहुत ज़्यादा कह कर रहा हो, या सांस लेने में दुश्वारी हो, या होंठ या चेहरा नीला पड़ने लगे, या बुखार हो, या बच्चा गैर मामूली तौर पर सुस्त हो जाए, या हिचकी बहुत देर तक बार बार आती रहे और बच्चे को वाज़िया तकलीफ हो, तो डॉक्टर से ज़रूर मुआयना करवाना चाहिए। एक और बात याद रखें, अगर सिर्फ हिचकी आ रही है लेकिन बच्चा खुश है, अच्छी तरह दूध पी रहा है, पेशाब मामूल के मुताबिक आ रहा है और इसकी नशोनुमा ठीक है, तो ज़्यादातर ये एक नॉर्मल मरहला होता है जो वक्त के साथ खुद कम हो जाता है। आखिर में एक बात ज़रूर कहना चाहूँगी, हर हिचकी बीमारी की अलामत नहीं होती। अक्सर ये बच्चे के जिस्म की कुदरती नशोनुमा का हिस्सा होती है, इसलिए गैर ज़रूरी घबराने की बजाय बच्चे की मजमूई हालत पर नज़र रखें। अगर आपके बच्चे को भी हिचकी आती है तो कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि ये ज़्यादातर दूध पीने के बाद आती है या किसी और वक्त। अगर ऐसी मुस्तनद और आसान ज़बान में बच्चों की सेहत से मुतल्लिक मालूमात चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर विज़िट करें। वहाँ पर मैंने एक प्लेलिस्ट बना दी है जिसमें आप अपने बच्चे की उम्र और मसले के मुताबिक मौजू का इंतखाब कर सकते हैं और जाकर अपनी मर्ज़ी की वीडियोस देख सकते हैं। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।